एफ जे सी सी आई की नई कारकारणी के लिए वोटिंग स्टार्ट हो गई है सुभा से ही चल रही वोटिंग में काफी भीर देखने को मिला शाम साथ बजे तक वोटिंग चलेगा इसके बाद 9 बजे तक रिजल्ट भी जारी कर दिया जाएगा पहले दिन 110 मत्ताओं ने अपने मतादिकार का प्रयोग किया मतादे की कल दोपहर में मतदान शुरू होते ही तीनों तीन के प्रत्याशी और उनके समर्थत आने वाले मत्ताओं का हाथ जोड़कर अभिवादन कर रहे थे साथ ही उन्हें अपने तत्याशी के पक्ष में मतदान करने का भी आगरा कर रहे थे FTCCI के कुल 3570 सदस्य मतदान में हैं सालेंगे आज बड़ी संख्या में मतदान की उम्मीद है मतदाताओं ने मतदान के प्रती सदस्यों में उत्साह देखा जा रहा है मतदान के बाद आज ही देश शाम परिनाम भी घोशित कर दी जानी है साहित तोन एक नया आज दो साल से वहाँ पर जारकन चेंबर कॉमर्स में एक्टिव था और इस साल उन्होंने काम किया है और काम के अधार पर उन्होंने अपनी उमिद्वारी पेस की है और बाकी लाची की जनता बोटर पर डिपेंड करता है उसको अगर काम कराना चाहते हैं उस इवाद से तो उसको प्रमोट करें मैं देख रहा हूं यहां पर मैं इलक्षन में बोट देने के लिए आया हूं और बैपारी गिन में बहुत भ्यानेक उत्सा है बहुत बर्चड के लोग हिस्सा ले रहे हैं और यह एक बहुत ही तंद्रुस परमपरा आरेम हो रही कि इस ब्यापारी संगटित हो रहे है चिन सब्सक्राइब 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 माहूल इतना अच्छा बना हुआ मनीश कुमार सब्सक्राइब के लिए एलेक्षन है तो जो बोटास है उनको एकीस बोट देना होता है बाद में जब वो एकीस लोग चुनाएंगे उसके बाद में फिर कारकार्णी जो अध्याच हो गया है सची हो गया उपाध्याच हो गया वाकी लोगों का चुनाओ उससे होगा ने पहली बार प्रेडेसन के चुनाओ में खड़ा हुआ हूँ नाम हरजी सिंग स्विंखी है मैं चाहता हूँ कि ज़ारखंड के हर एक बेपारियों को इसमें हम जोडें ताकि जो जारगंड का जो रूप है इसको चेंज करेंगे पूरा व्यापार एकता जिंदावाद देखिए ये बहुत अच्छा मौका है इस चुनाव में सब प्रत्याश्यू में अपूर जोश है और मद्दादों का वो जिस तरह से हम लोग अभिनंदन कर रहे हैं और आज एक बहुत इंट्रेस्टिंग मैच है जिसका परिणाम आशा करता हो कि शाम को ग्यारा बारा वी तक हम लोगों के ये मैच का रिजल्ट मिलेगा सब मद्दादाओं का बहुत भनेवाद जोनों ने अपना टाइम निकाल के इस चेंबर उसक को साकार किया अपने राजिस जुड़ी हर ताजा खबरों के लिए आप हमें सब्सक्राइब करें साथी वेल आइकेम बटन दबाना ना भूले